सख्त लौंडा है। अच्छा, नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग का फिर से स्वागत है एक और नए ब्लॉग में। तो आज सवेरे 4 बजे ही उठे थे, 2 घंटा पढ़ाई कर लिए हैं। अभी 6 बजे बाहर निकले हैं तो मौसम बहुत ठंडा है, हवा चल रहा है, मस्त मौसम है। थोड़ा जाते हैं, अभी पहले घूम लेंगे बाहर। जहाँ हम रूम लेके रहते थे ना, तो वहाँ आंगन में चापाकल है, तो वहीं चला रहे थे स्नान करने के लिए। जब चलाने गए तो टूट गया हमसे ही, तो अभी आए हैं अंकल ठीक करने के लिए। इधर पूरा चापाकल खोल के रखे हुए हैं, यही टूट गया था। ये ऐसे जो होता है नक्सी, ये वाला टूट गया। अब इसको ना वेल्डिंग कराना पड़ेगा। देखिए खुला है तो अंदर मस्त लग रहा है। देखिए सारा पानी अंदर चल गया। तो इधर अभी वेल्डिंग करा के आए हैं अंकल, सिर्फ घर में है। ये आया है, अब इसमें लगेगा तब ठीक हो जाएगा। अब पानी आ गया। तो 1 घंटा लगा चापाकल ठीक करने में, काहे कि यहाँ से खोल के ले गए, फिर वेल्डिंग के दुकान पे वहाँ वेल्डिंग करा के उसके बाद फिर लाए हैं, तो फिर यहाँ लगाए। हुआ था क्या, वहाँ ना दिया था, उसका साइज मुँह बड़ा कर दिया था वेल्डिंग वाला, तो यहाँ आके फिर उसको साइज मिलाना पड़ा उसके बाद, इसीलिए इतना टाइम लगा। तो जल्दी हो। तो अभी शाम में आए हैं बाहर घूमने के लिए। आप लोग तो पता ही है, एक बार रोहित के साथ आपको दिखाए थे। तो आज संडे है तो रोहित फिर से आज दुकान पर ही है, तो आए हैं उससे मिलने के लिए। काहे कि से सप्ताह में एक बार मुलाकात होता है, बाकी सब दोस्त से तो डेली लगभग मिल ही लेते हैं। तो रोहित भाई की हाल चाल? आज चमका हुआ है, बोलता है कि भाई की हाल चाल। वैसे आप लोग को तो पता है हम बेगूसराय में रहते हैं, तो यहाँ का ठेठी भाषा है। बेगूसराय भाषा क्या भाषा है? की भाई की हाल चाल की करे छिको? देखिए यही है बेगूसराय का भाषा। वैसे हम भी ठेठी में बोल सकते हैं, लेकिन नहीं बोलेंगे। देखिए अभी काउंटर नीचे कर लिया, पिछले बार था इतना ऊंचा पे था, अभी नीचे में बैठ के हाँ शॉपिंग कर सकते हैं। काउंटर नीचे किया ना, मस्त लग रहा है, एकदम छोटा कि आप बैठ के भी देख सकते। खड़े खड़े ना, बच्ची लोग आती थी तो यहाँ पहुँच नहीं पाती थी, अब कोई बच्ची हो या बड़े हो सब बैठ के देखता। और इधर लॉकर भी लगा दिया कि उधर कोई नहीं जाए, कर दिया, ज़बरदस्त लग रहा है। वैसे कलर रेड है, मेरा फेवरेट कलर है रेड, अच्छा लग रहा है। रोहित तो इसे आज वाइट में सख्त लौंडा है। अच्छा, बेगूसराय का सख्त लौंडा। तो रोहित से मिलकर आने में ना घर 8:30 बज गया, तो बहुत लेट हो गया आने में। तो अभी खा पी कर रूम पर भी आए हैं 9:30 बजे। तो आज संडे था तो आज कहीं गए नहीं बाहर घूमने के लिए। आज ना बहुत सोए हैं, वैसे संडे था तो कुछ ज़्यादा पढ़ाई नहीं किए हैं। आज करीब 3-4 घंटा सोए हैं लगातार। तो आज के इस ब्लॉग में इतना ही। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, अगर इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अपना सबसे कीमती वक्त निकाल कर हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आगे फिर मिलते हैं किसी नए ब्लॉग में, तब तक अपना ख्याल रखिए। बाय बाय।